हेलो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं बीबीएल मैच नंबर एट जो कि दोपहर को एक बज के पिस्तालीस मिनट पे एनीम स्टेडियम ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा जो कि होम टाउन है सिडनी थंडर का और इस ग्राउंड पे जो स्कोर रेंज रहती है वो जनरली एक सौ पचास से एक सौ के बीच रहती है साइड ग्राउंड थोड़ा स्मॉल है लेकिन स्टेट बाउंड्री लंबी है इसलिए स्पिनर को खास मदद नहीं मिलेगी ज़्यादातर स्पेसर्स विकेट निकालेंगे जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी उसके स्पेसर ज़्यादा फोकस में रखने का देखो ये है थंडर ओवर सिडनी सिक्सर के बीच के लास्ट कुछ मैचों की डिटेल्स जिसमें से स्ट्रॉन्ग टीम है सिडनी सिक्सर और वेन्यू है वो बॉलिंग फ्रेंडली है सिडनी सिक्सर्स और थंडर दोनों के पास काफ़ी बढ़िया फास्टर बॉलर है एक स्कॉड है सिडनी थंडर की जिसमें सेम कोंटास डेविड वर्नर गैमरून बैंक्रॉप ओलिवर डेविस शाम बिलिंग शेरफान रुथरपोड क्रिस ग्रीन डेनियल सेम्स नथन मैकेड्रू लोकी फर्ग्यूसन और तनवीर सांगा है जिसमें से इम्पोर्टेंट खिलाड़ी है शाम कॉन्स्टास जो कि काफ़ी टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है सेम बिलिंग क्रिस ग्रीन डेनियल सेम्स एंड लोकी फर्ग्यूसन ये पाँच खिलाड़ी तो रखने ही रखने अगर सिडनी थंडर की पहली बॉलिंग आती है तो आप नथन नेकेंड्रू या धनवीर सांगा के साथ जा सकते हैं और अगर सामने वाली टीम पहले बॉलिंग लेती है तो आप डेविड वर्नर को भी ले सकते हैं डेविड वर्नर खास करके पहली इनिंग में ज़्यादा इफेक्टिव रहता है चेज करने के टाइम उतना इफेक्टिव नहीं रहेंगे धनवीर सांगा को भी आप सेकंड इनिंग की बॉलिंग में ज़्यादा प्रीफर कर सकते हैं क्योंकि रन बोर्ड पे हो होगे तो बैट्समैन आगे चल के मारने की कोशिश करेगा और उसी में विकेट फेंक देगा केमरुन बेनक्रॉफ्ट ओपनिंग में ज़्यादा सक्सेस रहते हैं वन डाउन पे ज़्यादा सक्सेस नहीं रहते इसलिए छोड़ना हो तो छोड़ सकते हैं। सेम बिलिंग भी विकेट कीपर में काफ़ी नीचे आते हैं उसको भी छोड़ सकते हैं शेरफान रुथरफोर्ड फर्स्ट इनिंग की बैटिंग में ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेंगे अगर डेनियल सेम्स को आप कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाते हैं तो देखना सिडनी थंडर जब पहली बॉलिंग लेती है उस केस में उसको कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं और बिग बेस जो है उसमें ख़ास याद रखना कि बॉलर या ऑलराउंडर को कैप्टन बनाना जिससे कि आप ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं यह है, है सिडनी सिक्सर की प्लेइंग 11 जिसमें जोश फिलिपी जेम्स विंस जैक एडवर्ड्स मोजिक एंड्रिक्स जोडन सिल्क जोल डेविस हेडन केयर बेंड वार्सविस अकील हुसैन सीन डेबोट मर्फी है इसमें एक चेंज ये भी हो सकता है कि इससे पहले के मैच में डेनियल यूजिस था इसके जगह पे अकील हुसैन को लय है जो कि वेस्ट इंडीज़ का जानी मानी लेफ्ट आर्म स्पिनर है लेकिन इस वेन्यू पे क्या है स्पिनर को ज़्यादा मदद नहीं मिलती इसीलिए डेनियल डिल यूज को बाहर निकाला है अब देखो जोश फिलिपी काफ़ी बढ़िया बैट्समैन है और जेम्स विन के साथ ओपनिंग आता है तो दोनों को हर हाल में लेना ही लेना जैक एडवर्ड्स जो कि राइट हैंड बैट्समैन और फास्टर बॉलर है उसको भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं मोजेक एंड्रिक्स चेज में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा काफ़ी ज़्यादा समझदार और टैलेंटेड बैट्समैन है अगर आप उसको लेना चाहते तो ले सकते हैं बाद में है जॉर्डन सिल्क फर्स्ट इनिंग की बैटिंग में काफ़ी इम्पोर्टेंट रहेगा इसके बाद आते हैं जोएल डेविस जो कि इंग्लैंड के बल्लेबाज और लेफ्ट एंडेड बॉलर है स्पिनर बॉलिंग पिछली मैच में टोड मर्फी की जगह जोएल डेविस ने ही चार ओवर की थी जिसमें से एक विकेट भी मिला था हेडन केयर का क्या है लेफ्ट हेंडेड फास्टर बॉलर है अगर किसी गेंदबाज का बुरा दिन रहा तो हेडन केयर भी दो से तीन ओवर डाल सकते हैं और अगर विकेट मिली तो भी वो ज़्यादा डाल सकते हैं फर्स्ट इनिंग की बॉलिंग में ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेंगे ये है सिडनी थंडर की रिसेंट परफॉर्मेंस जिसमें से शाम कॉन्स्टास्ट ने काफ़ी कंसिस्टेंट प्रदर्शन किया है डेविड वर्नर अभी इंटरनेशनल क्रिकेट से निवृत्त हो गए हैं तो वो इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं रहते इसके बाद आते हैं कैमरून बैनक्रॉफ्ट जो कि स्टेबल बल्लेबाज है लेकिन ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर्मेट में उतना इसका इम्पोर्टेंट रहता नहीं है बाद में आते हैं ओलिवर डेविस जो कि इस ग्राउंड से बिलोंग रखते हैं और काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े बल्लेबाज है शाम बिलिंग भी काफ़ी नीचे खेल रहे हैं अगर आप चाहो तो छोड़ सकते हो सेम रुथरफोर्ड से रुथ्रपोट भी पहले इनिंग की बैटिंग के लिए लेना है डेनियल ग्रीन और डेनियल सेम्स जो कि पहले इनिंग की बॉलिंग आए तो कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं क्रिस ग्रीन स्पिनर है लेकिन सामने वाली टीम में काफ़ी ज़्यादा समझदार बल्लेबाज है यह है सिडनी सिक्सर की प्लेइंग एलेवन अगर आप कुछ डेटा भी चाहते हैं तो स्क्रीन को पॉज करके डेटा निकाल सकते हैं सभी खिलाड़ियों के डेटा हमने दिए हैं अगर देखो सिडनी सिक्सर पहले बॉलिंग करती है तो जैक एडवर्ड को कैप्टन बनाना और बेंड वारसुइस को वाइस कैप्टन बनाना या फिर जैक एडवर्ड के साथ आप सीन एबोट को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं इन तीनों में से जैक एडवर्ड्स बेंड वारशुस और सिनीबोट तीन में से किसी एक को कैप्टन और दूसरे को वाइस कैप्टन दे सकते हैं लेकिन मैं जेके डोल्ट के साथ जाऊंगा क्योंकि वो बॉलिंग प्लस बैटिंग दोनों से पॉइंट देगा याद रखना ये मेरी टीम तभी अप्लाई होगी जब सिडनी सिक्सर की टीम पहले बॉलिंग करती है अगर उल्टा कुछ हुआ और सिडनी सिक्सर पहले बैटिंग करती है तो पांच या छह खिलाड़ी सिडनी सिक्सर के रखने हैं आइए जानते हैं हमारा प्लेइंग एलेवन अगर सिडनी थंडर की जो पहले बॉलिंग आती है तो मेरी टीम कुछ इस तरह रहेगी जोस फिलिपी कैप्टन जो कि की विकेट कीपर में रहेंगे जोम्स विंस और जैकेट जोएल डेविस और सैम कॉन्टास बल्लेबाजी में क्रिस ग्रीन जैक एडवर्ड्स और डेनियल सेम्स ऑलराउंडर में रहेंगे सीनेबोर्ट बेंड वार्सुिस लोकी फर्ग्यूसन और तनवीर सांगा तो पांच खिलाड़ी हमने रखे सिडनी थंडर के और छह खिलाड़ी रखे हमने सिडनी सिक्सर के आप चाहे तो आप अपने हिसाब से कुछ भी फेरबदल कर सकते हैं जैसे कि मोजिक हैंड्रिक को लेना चाहते हैं तो तनवीर सांगा की जगह ले सकते हैं अगर आप कैप्टन या वाइस कैप्टन में कुछ चेंज करना चाहते हैं जब सिडनी थंडर पहले बॉलिंग करेगी तो डेनियल सेम को कैप्टन बना सकते हैं और क्रिस ग्रीन को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं और लोकी फर्ग्यूसन भी एक अच्छा विकल्प रहेगा और अगर सिडनी सिक्सर पहले बॉलिंग करती है तो जैक एडवर्ड को कैप्टन बेन वारस को वाइस कैप्टन या फिर सीन एबोट को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन दे सकते हैं उस साल में मेरी टीम ये रहेगी विकेट कीपर में मैं सेम बिलिंग को लूँगा जो कि बैटिंग प्लस बॉलिंग और विकेट कीपर में भी कुछ पॉइंट देगा और इस टीम में मैंने छः खिलाड़ी रखे हैं सिडनी थंडर के और पांच खिलाड़ी रखे हैं सिडनी सिक्सर के अगर मैच प्रेडिक्शन की बात की जाए तो मुझे लगता है कि सिडनी सिक्सर की टीम ये मैच जीतने के लिए ज़्यादा मज़बूत मानी जाती है लेकिन क्रिकेट एक प्रेडिक्शन का गेम है जिसमें कुछ भी अनइवन होता रहता है लेकिन अगर आप सूझबूझ से टीम बनाओगे तो यह टीम आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ विनिंग करवा के देगी ये देखो सेम कॉन्स्टन्स जो खिलाड़ी है वो काफ़ी मज़ा हुआ खिलाड़ी है पिछली बार हमने देखा था काफ़ी बढ़िया और धीरे से गेम को बिल्ड करता है डेनियल सेम्स और क्रिस गिन्स साथ में लोकी फर्ग्यूसन चार चार ओवर कंफर्म रहेगा